receive your special award for the gardener. I have to say, I don't think I have ever seen a gardener, I mean, not this kind of gardener in real life either. Max, before you finish talking, come and have a look at the dashboard. Tell me what you think of this. That is incredible. Come and have a look at the dashboard. Tell me what you think of this. That is incredible. Ladies and gentlemen, I can only recommend that you come and look at the dashboard, because it is a true piece of art. That is, it's like a painting. That is actually... ऐसे भी गुजरात को हमारे शान है, गुजरात को देश दुनिया में चला रहा है और दुनिया की टॉप लीडरशिप में तो गुजरात ही बैठे हैं, यानी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी। तो गुजरात में आना एक अपना अच्छी अनुभूति है और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे जो बैलेंस देता है ये हमारे इंडिया की शान है ये बैलेंस। और सबसे बड़ी बात कि 21 गन सैल्यूट विंटेज कार रैली का यहाँ पे आयोजन, ये भी विंटेज कार रैली जब हमारी पूरी ये स्वाद और हम लोगों को भी, हम लोग यहाँ पे कार निकालने का मौका। आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है और स्वर्ण युग की जो यादें दिला रहा है। हमारे पूर्वज कैसी कैसी कारों में विदेश से महंगी कार लाके घुमाते थे, वो सोना से बढ़कर के क्या कहेंगे? बिल्कुल, भारत तो हमेशा से आपने बोला ना, सोने से बढ़कर की कारें हैं। भारत तो सोने की चल रही है, तो ले गए, लेकिन हम जब हमारे पास अभी बहुत सारी चीज़ें बची हुई हैं। और सबसे बड़ी बात जो है भारत की, भारत के पास भारत की विरासत बची हुई है जो किसी भी राष्ट्र से बहुत बड़ी है। तो ये तो हमारी विरासत की थोड़ी छोटा उदाहरण है। अभी नजाने और इतनी सारी बड़ी छोटी विरासत है भारत के अंदर बनी, लेकिन ये यहाँ से कार रैली खुला और कार रैली देखना और यहाँ और जिस प्रकार को उत्साह में देख रहा हूँ कि बड़ौदा में, यहाँ पे ना केवल बड़ौदा के लोग बल्कि देश और विदेश के भी लोग यहाँ पर ये अपनी